पिज्जा पार्टी हेलो हो रही है। दोस्तों, आज मैं गया था लॉर्ड ऑफ द रिंग्स, जो कि जस्ट सोलन से पहले, धर्मपुर से कहाँ गए? पहले पड़ता है। खा तो ले वहाँ खा ले। हमने खाया पिया, तो पिज़्ज़ा था। हमने वहाँ पे उसे वेस्ट करने के बजाय कैरी कर लिया और हमने यहाँ पे प्यारे प्यारे बंदरों को खिलाया प्यार से। आज छुट्टी का दिन था तो सोचा थोड़ा घूम आते हैं, वहीं पे रख और दो। हमने बहुत इंजॉय करा। आप भी लॉर्ड ऑफ द ड्रिंक एक बार ही जाओ, वहाँ पे अच्छे अच्छे फ्लेवर्स की बियर्स ट्राई करो। मैं तो पीता नहीं बियर, बट आप ज़रूर ट्राई करना, अच्छी है बस बोल आ रहे थे। जाओ।